दोस्त कैसे हो आप सब। बानो मोबाइल में आपको स्वागत। दोस्त मैं आप देख सकते हो मेरे पास एक मोबाइल है MI का। इसमें प्रॉब्लम है, इसमें जो बैटरी कनेक्टर है ये निकल रहे हैं। ये अदर शॉप से रिटर्न आया। इसको मैं कनेक्टर को ओके करके आपको दिखाऊंगा कैसे। मेरा पास एक ओल्ड बैटरी का पिन है, आप देख सकते हो। इसको मैं पेस्ट लगा के अच्छा तरीके से क्लीन कर देता हूँ। इसके बाद आपको दिखाता हूँ। आपको पास इससे मोबाइल आएगा तो आप किस तरीके से रिपेयर कर सकते हो। देखिए दोस्त, ये पूरा क्लीन हो गया अच्छा तरीके से। आपको पास जिसको को मॉडल है में ये तो पिन कनेक्टर चलेगा। इसको इस आपको मोबाइल में मैच करना चाहिए। ये जो पॉइंट है, ये जो मोबाइल है इसमें तो ये परफेक्ट लग जाता है। देखिए देखिए ये ओके तरीके से चिपक जाती है। इसमें आपको ऐसे ढूंढना है आपका जो मॉडल का है, जो ऐसे आपको ऐसे निकल अब और दर बेहतर से इसको निकल पड़ेगा। आपको निकल देने के बाद आपको इसको निकल पड़ेगा। आपको कैसे करेंगे, आप इसको आयरन ले आओ। आपको मैं ये ट्रिक बताता हूँ। आपका पास रिजेक्ट बैटरी हो तो अदर कंपनी की बैटरी हो तो वो जो पिन वाला है सेम टू सेम होना चाहिए, नहीं तो वर्क नहीं करेंगे। देखिए तो फ्लाक्स लगा देने के बाद आप बैटरी को मैं साइड कर देता हूँ। जो आयरन है इसमें ब्लोअर में माध्यम नहीं, आप ऐसे करेंगे, ब्लोअर से लगाएंगे, ये अच्छा तरीके से निकल जाएगा। केयरफुल से करना है। देखिए दोस्त वेरी इजी ट्रिक है। देखिए पूरा पूरी ओके से निकल गया, देख सकते हो आप। इसको मैं वॉश कर देता हूँ। क्लीन हो गया। देखिए इसका बाद अब थोड़ा सा पेस्ट लगा देती है, इसमें लगा दिया। आपको वही आयरन माध्यम से पानी बैठा देना पड़ेगा आपको। आपके पास माइक्रो आयरन है तो आप जंपर कर सकते हो। शोल्डर माध्यम से इसको बैठे देना पड़ेगा आपको। मैं इसको माइक्रो आयरन से लगा देखता हूँ अच्छा तरीके से। आपके पास माइक्रो आयरन नहीं है तो जैसे मैं निकला ऐसे भी आप बैठे सकते हो, वेरी इजी है। ये जो अदर शॉप से रिटर्न आया था वो बैटरी के लिए, वो जो कस्टमर बोला था मेरे को।
देखिए दोस्त, कंप्लीट ही बैठ गया। देखिए कंप्लीट हो गया। इसके बाद मैं मोबाइल में पकड़ आपको चेक कर देता हूँ वर्क करते हैं ना नहीं। इसमें केयरफुल करना पड़ेगा आपको। देखिए दोस्तों MI आ गया। आपको वीडियो लगे तो अच्छा करिए, लाइक करिए, शेयर करिए। थैंक यू दोस्त। हाँ सर, आ गया।